दोस्तों ये एम्पलीफायर मैंने 2-in-1 एम्पलीफायर मैंने बनाया है, जिसमें सब ऊपर लगाने का भी सिस्टम है और आगे ये 3 स्विच मैंने लगाया है। ये लेफ्ट एम्पलीफायर के लिए, राइट एम्पलीफायर के लिए और सब ऊपर के लिए। इस तरह से ये मैंने ये 3 स्विच लगाए हैं। ये उसमें इनपुट लगाया है, एलईडी है उसमें एक, और नीचे ट्रांसफार्मर लगाए हुए हैं जो मैं बाद में आपको बताऊंगा कैसे लगाए हैं। और इससे हवा, गर्म हवा है जो बाहर आ जाएगी, क्योंकि इतने छोटे कैबिनेट में सब फिट करना बहुत मुश्किल था, इसलिए मैंने थोड़ा जुगाड़ लगा के ऊपर नीचे सब कर दिया। खोलना भी इजी हो जाएगा। इस तरह से उसका ये साइड का लुक है और ये उसके पीछे का लुक है। और इस तरह से ये बनाया हुआ है। मैं उसको नीचे करके भी आपको दिखा देता हूँ कि नीचे से मैंने भी पूरा एयर का पूरा जुगाड़ किया हुआ है। ये नीचे भी मैंने सारे हॉल यहाँ बना दिए हैं, जो जिसमें से गरम एयर जो ट्रांसफार्मर गर्म होने से आने वाली है, उसको मैंने बाहर निकालने के लिए सारे हॉल यहाँ किए हुए हैं। तो इस तरह से ये पूरा एम्पलीफायर सेट हो गया है। मैं अभी उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा कि उसका साउंड कैसा आता है। तो दोस्तों ये साउंड मैंने ऑन कर दिया है, 3 स्विच ऑन कर दिया है अभी। ये लेफ्ट एम्पलीफायर का है, राइट एम्पलीफायर का है और ये सब ऊपर का है, और इंडिकेटर लाइट आ गया है इधर। तो अभी मैं उसका साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा। ये फ्रेडो का 8 इंच का सब ऊपर है और ये 2 फ्रेडो के रेगुलर ऊपर है। पीछे फिलिप्स के पड़े हैं, लेकिन उसमें स्पीकर दिखता नहीं है, इसलिए मैं उसमें कैसा बजता है वो पता नहीं चलेगा, इसलिए मैं ये फ्रेडो के ऊपर यूज़ कर रहा हूँ। तो अभी मैं ये उसका साउंड ऑन कर रहा हूँ। दोस्तों अभी मैं सब ऊपर ऑन कर रहा हूँ। अभी मैं दूसरा सॉन्ग लगाता हूँ उसके अंदर।
तो दोस्तों ये इसके ऊपर का जो सर्किट वाला भाग है कैबिनेट का वो है, जो ये इसमें ये 100 वॉट का 2 मॉसफेट ट्रांजिस्टर वाला बोर्ड लगाया हुआ है जो 100 वॉट का है। जो बीच में है वो 200 वॉट का है जो सब ऊपर के लिए मैंने बनाया है। और तीसरा यहाँ है वो भी 100 वॉट का है जो राइट चैनल के लिए है, ये लेफ्ट चैनल के लिए, ये सब ऊपर के लिए। पीछे मैंने फैन लगा दिया है और ये सारे स्पीकर के आउटपुट है जो स्पीकर के हैं, ये ऑडियो इनपुट है। और ये इलेक्ट्रॉनिक वर्क कंपनी का बास ट्रबल वाला बोर्ड है। और यहाँ मैंने पूरा 240 वॉट वाला पावर सप्लाई लगा दिया है, पावर लगाया है, जिससे पूरे स्विच को ऑन ऑफ कैसे करना है वो कर सकते हैं। इस तरह से ये पूरा बनाया हुआ है और सारे वायर बहुत अच्छे यूज़ किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से ये पूरा जुगाड़ मैंने बनाया है और एक ही हीट सिंक के अंदर ये सारा मैंने सेट कर दिया है। ये उसके आगे के 4 बटन हैं, ये उसका ये लेफ्ट एम्पलीफायर के लिए है ऑन ऑफ करने के लिए, ये राइट एम्पलीफायर के लिए ऑन ऑफ करने के लिए, ये सब वूफर के लिए है, सब वूफर एंड सर्किट बोर्ड के लिए ऑन ऑफ करने के लिए मैंने ये बनाया है। तभी मैं उसको पूरा क्लोज करके मैं आपको बताता हूँ और सर्किट बोर्ड भी आपको दिखाता हूँ कौन सा मैंने यूज़ किया है। तो दोस्तों ये मैंने इलेक्ट्रॉनिक वर्क कंपनी का सर्किट बोर्ड है जो मैंने यूज़ किया है। ये करीबन 550 रुपये में मिलता है। बहुत अच्छा सर्किट बोर्ड है और उसमें सब वूफर आउट का भी सिस्टम दिया हुआ है, जिससे लिखा हुआ है सब वूफर। जो मैंने ये 200 वाट का एम्पलीफायर है उसमें उसका सब वूफर का कनेक्शन दे दिया है। और ये जो 100 वाट के एम्पलीफायर लगाए हैं वो वास कंपनी के हैं, माई पीसीबी वास कंपनी के हैं जो मैंने अंदर लगाए हैं। बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे मॉसफेट ट्रांजिस्टर वाले एम्पलीफायर है जो 100 वाट आउटपुट देते हैं। तो ये मैंने उसमें लगाए हैं जो मैंने आपको बता दिया। सबका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप ख़रीदना चाहें तो आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो इस तरह से ये पूरा सिस्टम बनाया हुआ है। और उसका ये पीछे का भाग है, जो ये 4 बटन है वो लेफ्ट एंड राइट चैनल के हैं और नीचे 2 बटन है वो सब वूफर के लिए है। और फैन का मैंने होल किया है जिससे फैन की ठंडी हवा अंदर जाके हीट सिंक को सपोर्ट करे, जो ज़्यादा गर्म नहीं हो जाए। और ये 2 मैंने यहाँ पर इनपुट के लिए 2 दिए हैं और नीचे पूरा एयर सर्कुलेशन के लिए ये मैंने दिया है। तो ये डेंजरस है थोड़ा, यहाँ से मैं पूरा सपोर्ट कर दूंगा जिससे करंट लगने का कोई भय नहीं है। लेकिन मुझे सबके लिए सेपरेट ट्रांसफार्मर और सबके लिए सेपरेट करना था, इसलिए मैंने ये सारा जुगाड़ किया। क्योंकि एक बड़ा ट्रांसफार्मर लगाना मुझे पसंद नहीं था और कुछ भी शॉर्ट सर्किट होता है तो ट्रांसफार्मर जलने का पूरा खतरा रहता है। इसलिए मैंने सारा सेपरेट ट्रांसफार्मर लगा के सबको सेपरेट पावर सप्लाई दिया। ऐसा मेरा प्लान था, इसलिए मैंने यही किया। वरना एक बड़ा ट्रांसफार्मर लगा के भी उसको बना सकते हैं, सब अपना अपना आइडिया लगा के सब करते हैं। तो मैंने अपना आइडिया लगा के ये बनाया। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर का बॉटम साइड है, जो नीचे का भाग है, जो वही प्लाईवुड की जो ऊपर सर्किट लगाया उसके नीचे की साइड में ये सारे ट्रांसफार्मर लगाए हुए हैं। जो ये 15015 3 एम्पियर का है, जो
लेफ्ट साइड के 100 वॉट के एम्पलीफायर को सपोर्ट करता है। और ये उसका AC टू DC कन्वर्टर है, जो जिसमें 4700 mAh 50 वॉट के 2 कैपेसिटर लगाए हुए हैं। ये लेफ्ट साइड को पावर देता है। ये भी 15015 3 एम्पियर का है। और ये उसका AC टू DC कन्वर्टर है, जो 4700 mAh 50 वॉट के 2 कैपेसिटर उसमें लगाए हुए हैं। और ये 22022 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है। और इसमें ये 2 4700 mAh 50 वॉट के 2 कैपेसिटर उसमें भी लगाए हुए हैं। और ये 12012 है, जो नीचे बास ट्रबल के सर्किट बोर्ड को AC पावर देता है। और ये साइड में जो छोटा ट्रांसफार्मर है वो 12012 750 मिली एम्पियर का है। और उसमें एक 7809 वाला एक रेगुलेटर लगाया है, जिससे फैन चलता है और एक LED चलता है। इस तरह से इतने सारे ट्रांसफार्मर मैंने लगाए हैं, क्योंकि मुझे सबके लिए सेपरेट ट्रांसफार्मर वाला एम्पलीफायर बनाना था। और उसका कैबिनेट में लगाने से बहुत बड़ा कैबिनेट उसका हो जाने का वो खतरा था। बहुत बड़ा कैबिनेट बन जाता उसका, और इतना मेटल का कैबिनेट बनाना मुश्किल था। इसलिए मैंने ये आइडिया लगाकर ये सारा जुगाड़ बनाया। तो अभी इसमें 5 1 2 3 4 ट्रांसफार्मर उसके अंदर लगाए हुए हैं। और उसको एयर के लिए मैंने सारे होल यहाँ कर दिए हैं। जिसे गर्म होगा तो अभी सारी एयर से हवा निकल जाएगी, गर्म एयर बाहर आ जाएगी। और आगे भी इस तरह से मैंने सारे एयर वाले होल बनाए हैं, जो सपोर्ट करेंगे गर्म हवा को बाहर निकालने के लिए। और मैंने वायर भी फायर प्रूफ वायर, बहुत अच्छे जो इलेक्ट्रिक में यूज़ होते हैं, ऐसे हेवी ड्यूटी वायर यूज़ किए, इसलिए कोई ख़तरा है नहीं। पूरा सेफ्टी का मैंने ध्यान रखकर ये सारा कैबिनेट बनाया है। दोस्तों, ये उसके नीचे का ढक्कन है, जो इसमें सारे होल मैंने पहले से कर दिए हैं, जिसमें से जो गर्म हवा है वो ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगी। इसलिए कोई गर्म होने का खतरा नहीं है। आगे भी एयर है, इसके पीछे भी एयर वाला भाग है, तो ये सारा खतरा टल जाएगा। इस तरह से देखो, ये पीछे भी मैंने सारे एयर वाले होल कर दिए हैं। तो दोस्तों, इस तरह से ये एम्पलीफायर बना है, बहुत अच्छा काम कर रहा है। पूरा मेरा मेहनत ज़रा भी बातल नहीं गया, इतना अच्छा है। तो अभी ये वीडियो मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। कुछ कमेंट में अच्छा लगे तो लिखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।